बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में बहुत ही अच्छा और उम्दा नुस्खा बताने वाली हूँ, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा, जिनको ठंड लगती है, उनको ठंड से बचाने का बेहतरीन नहायत उम्दा नुस्खा है। आप इस्तेमाल करवाएंगे इंशाल्लाह ताला बच्चे को कभी भी ठंड नहीं लगेगी और सारी सर्दी बच्चे की जो है आसानी से गुजर जाएगी। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। जी तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में जो बच्चों को बहुत ज़्यादा ठंड लग जाती है, उनकी पसलियों में बहुत ज़्यादा दर्द शुरू हो जाता है। बाज़ लोग कहते हैं इनकी पसलियाँ चल रही हैं। वो ये बात होती है कि पसलियाँ जो बच्चे की चलती हैं, उसकी वजह ये होती है कि बच्चे जब सांस लेते हैं तो उसकी पसलियाँ बहुत ज़्यादा आपको हरकत करती महसूस होंगी और बच्चा जो है मुश्किल से सांस लेता है। तो इसकी वजह बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि बच्चे को जब मुश्किल होती है तो बच्चा बहुत ज़्यादा शदीद रोता है। तो इसमें जो है आपने ये नुस्खा मेरा उम्दा है, बहुत ही कारआमद, बहुत ही तजर्बे से गुजरा हुआ नुस्खा, छोटा सा नुस्खा है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें हमने जो चीज़ लेनी है उसको बताने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ताकि सबसे पहले आपको मेरी वीडियो मिल सके और आप आसानी से अपने घर में अपनी बीमारी का इलाज कर सकते हैं। तो इसमें जो है आपने जायफल का जो है आपने जो है बहुत ज़्यादा उम्दा जायफल है, इसको आपने ले लेना है। और जायफल को आपने क्या करना है, इसको कूट लेना है अच्छे तरीके से। इसको जिस तरह ये मैंने इसके ऊपर के छिलके उतारे हैं, इसका आपने इस तरह जो है इसका पाउडर बना लेना है। छिलकों का अंदर का जो है जो गुठली होगी वो आपने नहीं लेनी, छिलका ही आपने ऊपर का लेकर इसको जो है अच्छे तरीके से इसको पीस लेना है। पीसने के बाद आपने जैतून का तेल आपके पास मौजूद है तो अच्छी बात है, अगर नहीं तो कोई बात नहीं, आप सरसों का तेल गरम कर लें। उसके बाद आपने जायफल को डालकर हल्का सा आपने गरम करना है। फिर आपने तेल को छान कर ठंडा कर लेना है। फिर बच्चों की पसलियों पर जब आप लगाने लगे तो हल्का सा नीम गरम कर लें। उसके बाद पसलियों पर, हाथों पर, कान के पीछे, कमर पर, पाँव पर आप लगाएंगे। इंशाअल्लाह ताला बच्चे को कभी भी ठंड नहीं लगेगी। ये बहुत ही आसान छोटा सा नुस्खा है, जैसे मैंने बताया आप इस्तेमाल करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला आप सारी सर्दियाँ बच्चा जो है सुकून से सर्दी गुजारेगा और माएँ भी परेशान नहीं होंगी। ये बहुत ही उम्दा नुस्खा है, इस्तेमाल करें। फीडबैक में बताना है आपको मेरा ये नुस्खा कैसा लगा। और बच्चों को इस्तेमाल करना, जिन बच्चों को खुदा न खासा ठंड लग चुकी है और मौसम भी बहुत ठंडा हो चुका है, इसलिए ये नुस्खा बहुत ही कारआमद रहेगा। आप छोटे बच्चों को ये लगा कर रात को सुला दें और फिर आप सुबह देखेंगे आपका जो है बच्चा रिलैक्स रहेगा और उसको कोई भी दर्द कहीं किसी किस्म का भी जिस्म पे नहीं होगा। मैंने जहाँ जहाँ ये बताया वहीं वहीं आप लगाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब करना है। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना है, कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार भी करना है। और बहुत ज़्यादा बहुत ही ख़ास उम्दा वीडियो लेकर आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।